छवि है, इसका नाम खुशी है। सो गाइस, जैसे कि आज हम लोग करने वाले हैं 3 राउंड और लास्ट वाला देखना मत भूलना। हमारा फर्स्ट राउंड है गोलगप्पा चैलेंज। उसमें हमें 1 मिनट में ज्यादा से ज्यादा गोलगप्पे खाने हैं और इसके अंदर सरप्राइज गिफ्ट भी होंगे जो हमें भी नहीं पता है। प्लेट में 5-5 गोलगप्पे है, जैसे कि आप देख ही सकते हो। और अब मैं स्टार्ट करने वाली हूँ। जब मैं गो बोलूंगी तब स्टार्ट कर देना। गो। जीतने वाला है। रख दो भी। तो मुझे लग रहा है सृष्टि हार गया, अभियान जीत गया इनमें से। सो फ्रेंड्स, अब आ गई है खुशी और आराध्या। आराध्या ने अपने हाथ में पकड़ लिया। 1 मिनट का टाइम मैं स्टार्ट कर रही हूँ। 1 2 3 इन दोनों का टाई होगा। इक्वल खाया 5 खाया इन लोगों ने। सो गाइस, इनका टाई हो गया। 5-5 इन्होंने खाया, 5 बच गए। तो हम लोग इनको 1 और मिनट दे रहे हैं खाने के लिए। और जो इनमें से 5 खा लेगा वो इनमें से 1 उठाएगा। जो सबसे पहले इसमें भी खा लेगा वो इस राउंड का विनर होगा। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट। पहले खत्म होगा उसको हम मानेंगे। स्टार्ट है। अब उसको तो रखी दो, अब तो मौका देखना है। जल्दी करो, ये तो बहुत
का टर्न है। दीदी बेइज्जती करवाओगी। और छवि भी है। स्टार्ट। उसकी विनर छवि है और लेकिन मैं एक गोलगप्पे से हार गई यार। लेकिन हम लोग हारते और जीतते तो रहते ही है। तो अभी हम लोग प्राइज आता है छवि को। थैंक यू। कांग्रेचुलेशंस छवि। सो गाइस ये चैलेंज में तो छवि जीत गई थी जैसे कि आपको पता ही है। और अब हमारा जो नेक्स्ट चैलेंज है वो है होल्डिंग आइस। इसमें क्या होगा, हमारे को आइस दी जाएगी बड़ी सी और उसको हमें अपने हाथ पे ऐसे रखती है और जो ज्यादा देर तक होल्ड करेगा वो जीतेगा। सो गाइस पहली टर्न सृष्टि के। जैसे कि आपको रूल्स पता ही होंगे कि हमें हाथ ऐसे रखना है, उसके ऊपर आइस होगी और हाथ ऊपर नीचे नहीं कर सकते। तो अभी उधर टाइम भी चल रहा है और ये सृष्टि की आइस है। सृष्टि पहले गिर गई, वो फिसलती है। और ऐसे अभियान की है जिसको हम प्यार से अभी भी बुलाते हैं। अभियान पकड़ना नहीं है। हाथ सीधे ऐसे पकड़ना नहीं है। ऐसे रहने दो उसको, कोई नहीं। आउट हो जाएगा। गिर गया तो No!
आजकल ले बाबू गिरा दे। बहुत बढ़िया। गाइस अब हम तीनों की बारी है। ये हमारी पूरी कटोरी भर गाइस आ गई। चलो 1 2 3 स्टार्ट। विनर है खुशी। चलो खुशी गाइस जैसे कि इस चैलेंज की विनर खुशी है। 18 मिनट्स तक उसने खुशी इस राउंड की विनर है। एंड कांग्रेचुलेशंस खुशी। गिफ्ट इसका ही है। आखिरकार जीत रही है। उसको चिंता हो रही थी। तो गाइस अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट राउंड पे जो जिसका नाम है थ्रो पॉइंट। हमारे पास एक बकेट होगी, इसके अंदर पानी होगा, उसके अंदर एक बाउल होगी और उसके अंदर हमारे पास सिक्के होंगे। हमें उसके अंदर उस कटोरी के अंदर सिक्के डालने और यही है हमारा लास्ट राउंड जो कि मैंने बोला था कि आपको लास्ट तक देखना है। इसमें तो गाइस ये 10 सिक्के। अब मैं छवि को देने जा रही हूँ, उसकी टर्न है। हमें इस गेम में कुछ नहीं करना है, बस हमें ये जो आपको बाउल दिख रही है इसके अंदर हमें एक एक करके सिक्के डालने हैं। ये भी टफ होने वाला है। तो ये छवि को हम दे देते हैं सिक्के एंड अब डालेंगे ऊपर से। बिल्कुल कहाँ से डालोगे? मैंने लगाई। चला गया और भी सब डालने हैं। यस जितनी ये तो बहुत बार से डालने हैं। ऊपर से डालने हैं। वही तो भाई ये डाल। लेकिन गाइस इसका एक चला गया। 2 और चला गया। नहीं गया तो 3 नहीं गए। एक और चला गया शायद। हाँ चला गया, एक और चला गया। नहीं उधर से नहीं तो तेरा। एक और चला गया। इसने 4 डाल दिए। So guys इसके सिक्के खत्म हो गए। इसने 4 डाल लिए। इसने 4 डाले। Very good job. हो गया। So guys अभी मैं ये 10 सिक्के मेरे पास फिर से है। अब मैं देने वाली हूँ खुशी को। देखते हैं क्या करती है। खुशी को मैंने 10 सिक्के दे दिए हैं। अब आप देखिए ओके दूसरा चला गया है। मैं भी देख रही हूँ। जी
सो गाइस ऑब्वियसली फिर से मेरे पास 10 सिक्के हैं और फिर से जाएंगे बैंक फिर से नहीं अब यहाँ सब रख डाल दियो। ये क्या कर रहा है? ऐसे नहीं डालना। मुझे एक सिक्का गिरा नहीं बहुत अच्छा कर हाँ चलो फिर से ऑब्वियसली है मेरे पास 10 सिक्के। आपको अब लाइन लट गई होगी। मैं देने वाली हूँ सृष्टि को। सृष्टि बेस्ट ऑफ लक। देखते हैं क्या कमाल करती है। वो पहले इसका एक गिर गया, इसको निकाल देते हैं। ओह देखते हैं क्या करती है। वही है इसके मेरे पास 10 सिक्के। अब मैं राधे को दूंगी बेस्ट ऑफ लक। देखते हैं ये खेलती है। ऊपर ऊपर ये हाथ नहीं डालना। सीधू सीधा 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 डाल इसे ऐसे। वो नजदीक से डाल दिया। कोई नहीं नहीं गया, एक गया। अच्छा जल्दी मत करो, इतनी नीचे नहीं। रुको जरा। मैं डालती हूँ। नहीं गया। गाइस मेरा छवि और अभियान का टाई हो गया था। हम दोनों के 4 गए थे। तो अब मेरे पास ऑब्वियसली रटी हुई लाइन है जो मैं बोल रही हूँ। मेरे पास 10 सिक्के। अब मैं देने वाली हूँ पहले छवि को। छवि के पास आ गए हैं 10। बेस्ट ऑफ लक अगेन। लेकिन इस बार मुझे जीतना है। धीरे धीरे डालिए। बेस्ट ऑफ लक। खुशी ज़्यादा एक मिनट 46 सेकंड। देखते हैं क्या कमाल करता है। वो उसके ऊपर खड़ा हो गया। माना जाएगा। माना जाएगा। ठीक है फिर 2 धीरे धीरे। अपने कौन सा है? फिर से रटी हुई लाइन है मेरे पास आ गए सिक्के। डाल लूंगी। गया नहीं गया।
थर्ड राउंड की विनर हूँ मैं। हमने बहुत एंजॉय करा, हमें बहुत मजा आया। उम्मीद है कि आपको भी अच्छा लगा होगा और आपने भी हमें देख के एंजॉय करा होगा। तो आपको अगर हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियोस लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। हमारी एक विश पूरी कर दो, 1000 तक पहुंचा दो।